फैक्ट नंबर 1, गोरिल्ला पानी से इतना डरते हैं कि ये उसे पीते तक नहीं। इनकी पानी की सारी जरूरत फल और पौधे खाने से पूरी हो जाती है। फैक्ट नंबर 2, गेंडे का औसत वजन 2000 से 2700 किलो तक हो सकता है। भारत में एक गेंडे का वजन 3800 किलो मापा गया था। फैक्ट नंबर 3, आपको जानकर हैरानी होगी, ऊद भी लावो जब पानी में कूदता है तो पानी की एक भी बूंद नहीं छलकती है। फैक्ट नंबर 4, टीटरी एक ऐसा पक्षी है जो कभी भी पेड़ पर नहीं बैठता है। फैक्ट नंबर 5, कॉकरोच का सर कटने के बाद भी वो 9 दिनों तक जिंदा रह सकता है, क्योंकि वो मुंह से सांस नहीं लेते बल्कि शरीर के छिद्रों से